माय कराची यूट्यूब चैनल के तमाम नाजरीन को अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जल्दी से चलते हैं हम अल्लाह वाला टाउन कोरंगी क्रॉसिंग की जानिब। तो जनाब ये मनाजिर हैं लाइव कोरंगी क्रॉसिंग अल्लाह वाला टाउन के, जहां मौसलाधार तेज़ बारिश के दौरान रोड कारपेटिंग का काम जारी है। इसे आप अवामी खिदमत कहें या अवामी टैक्स का कीमती पैसा पानी में बहाना कहें, क्योंकि आप जैसे देख सकते हैं कि रोड पे कीचड़ मौजूद है। इस कीचड़ के ऊपर बना हुआ रोड कितना चल सकता है, इसका फ़ैसला आप कर सकते हैं। आपसे दरख्वास्त है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ये वीडियो आला हुक्काम तक पहुँचे और उन लोगों की बास पुरुष हो सके जो कि अवामी टैक्स का कीमती पैसा इस तरीके से बहाने में मुलव्वस हैं, चाहे वो किसी भी पार्टी के हों। लेकिन ये है कि ये पैसा आवाम का कीमती पैसा है, इसको इस तरीके से ज़ाया नहीं करना चाहिए। थैंक यू वेरी मच।